और खबरदार, होशियार, ध्यान से, ये ऑफिस है। खारिश करना और ऊंची आवाज में बोलना मना है। अगर बीमार हैं तो छुट्टी कर लें, मगर खड़े होने या बैठने के अलावा वक्त गुजारी कबूल नहीं है। महकमा खजाना पंजाब में दफ्तरी नज़्म ज़ब्त से मुतल्लिक नई हिदायत जारी कर दी गई। रिपोर्ट कर रहे हैं इदरीस शेख। महकमा खजाना पंजाब में दफ्तरी नज़्म ज़ब्त से मुतल्लिक नया हिदायतनामा जारी किया गया है, जिसमें मुलाजमीन के खांसने, दर्द की हालत में कराहने, खारिश होने की हालत में खुजाने और ऊंची आवाज़ में बोलने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। मुलाजमीन को तनबीह की गई है कि दफ्तरी औकात में वो गले से किसी किस्म की आवाज ना निकालें। अगर खारिश हो रही हो तो खारिश ना करें। अगर फोन आए तो फौरी जवाब दें, वरना कार्रवाई होगी। दफ्तर में ऊंची आवाज में बोलने, चीखने, चिल्लाने, खांसने पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। टीवी देखने और वाईफाई से तस्वीर डाउनलोड करने की भी ममानियत। आह भरने पर भी पाबंदी लग गई। बीमारी की हालत में छुट्टी करने की इजाजत, मगर खड़े या बैठने के अलावा किसी भी तीसरी पोजीशन में दफ्तर में मौजूद होने पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। मुलाजमीन ने आला हुक्काम से इस गैर फितरी हिदायतनामे को वापस लेने की इस्तदा की है। कैमरामैन अब्बास ज़ैदी के साथ इदरीस शेख, पब्लिक न्यूज।